तो यार शेर सुना दो। दो चार चार ले जाओ सिरसी को साथ में। ये दो वाली नन्नी जैसी कन्नी वैसी भन्नी हम देखिए धर्राएं काट रही है। ओम थो ले भैया ओम थो। ओम फो भैया घर्राटे काट रही है। ओम फो। और 3 वाली ले लो, गोल टूटेगी ना। के देखो पिलाई बोट की है। अच्छा चलेगी भी आसान, टूटेगी भी ना, चोट भी ना लगेगी। 3 रुपए की और 3 बातों में अच्छी। और खुश हो जाए चच्ची कहाँ से लाई बच्ची। ओम फो भैया घर्राटे काट रही है। ओम फो। क्या नाम है लल्ली तेरा? अरे लल्ली अब तू साथ आई है इकल्ली। तेरी अम्मा सुनागी ना तो उल्ली पल्ली पैसे लिया जल्दी। ये तो बोल ना रही बिल्कुल कतई भी। सुनी जाएगी। क्या नाम है इसका? मनीषा। बड़ा जाड़ा भैया, क्या ठिकाना। अल्लाह हम भी तेरे हैं, मरने के ताई और बतेरे हैं। या इलाही। और लिखा रूं इसमें से। अरे भैया करनी पड़े बातें, ना बच्चे धोरे ना आते, फिर बुढ़िया कहे तुम ना कमाते। और मैं रखूं बुढ़िया को राजी, जब रोटी मिले ताजी, जरा सी हो जाए नाराजी तो खानी पड़ जा बासी।